हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे आज। और आज हम करने वाले हैं पीसी बिल्ड, जो कि होने वाला है 4500 में, मतलब 45,000 में। और इसमें हम जो एक अलग से ग्राफिक कार्ड भी यूज़ करने वाला है, और ये पीसी बिल्ड है वो इंटेल के साथ होने वाला है। तो मेरे चैनल ऐसे ही वीडियो लाता रहता हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लेना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर लेना। और आज का जो पीसी बिल्ड है वो इंटेल i3 12th जनरेशन के साथ है। और इसमें जो बिल्ड है वो अभी लेटेस्ट प्रोसेसर है, तो हम उसके साथ आज पीसी बिल्ड बनाएंगे। और जो कि ये 12th जनरेशन के साथ मेरा पहला पीसी बिल्ड है। तो आगे मैंने पीसी बिल्ड बनाया है जो कि 50,000 में फुल पीसी बिल्ड है, जैसे कि मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस। तो उसकी बटन लिंक में आई बटन में दे दूंगा, तो आप वहाँ जाकर भी देख सकते हो। और आज का जो पीसी बिल्ड है वो आपका बजट, मतलब अलग ग्राफिक कार्ड लेना चाहते हो अच्छा वाला, जिसमें आप अच्छी खासी वीडियो एडिटिंग और गेमिंग कर सकते हैं 1080p लेवल की, तो उसके बारे में है। तो आप उससे इस वीडियो को पूरा देखना अंत तक। और जो हमारा प्रोसेसर है इंटेल i3 12th जनरेशन का है। और इसके प्रोसेसर की बात करें तो हमें इसमें मिलती है, ये प्रोसेसर का प्राइस है 9,000 रुपये के करीब है। ये हम ऑफलाइन देख रहे हैं, मतलब ऑफलाइन के हिसाब से देख रहे हैं। अमेजोन पे शायद कुछ अलग रेट चल रहे हो, तो जब आप वीडियो देख रहे हैं उस दिन के रेट चल रहे हैं। और ये अमेजोन का नहीं है, ये एमडी कंप्यूटर जैसी अलग वेबसाइट या वेदांत कंप्यूटर है, उसमें से ही ये प्राइस लिए गए हैं। तो अमेजोन पे शायद अलग प्राइस हो और इसमें अलग प्राइस होंगे, तो थोड़ा बहुत चेक कर लेना। इस प्रोसेसर के बारे में जान लेते हैं। ये प्रोसेसर है i3 12th जनरेशन F प्रोसेसर है, मतलब इसमें कोई ग्राफिक कार्ड आपको मिलेगा नहीं, तो आपको अलग से ही ग्राफिक कार्ड लेना पड़ेगा। तो इस प्रोसेसर में हम बोल रहे हैं तो 4 कोर मिलते हैं और 4 थ्रेड मिलते हैं। उसकी बेस फ्रिक्वेंसी है 3 गीगाहर्ट्ज़ है, और मैक्स जो है वो 4.3 गीगाहर्ट्ज़ है। और ये हमें मिलता है 12 MB की कैच मेमोरी के साथ आता है। और टोटल L2 कैच मेमोरी है 5 MB की है। और ये है बेस पावर जो है वो है हमारा 58 वोट पावर सप्लाई, और मैक्सिमम जाता है 89 पावर वोट के साथ। और इस प्रोसेसर में हम ज़्यादा से ज़्यादा 128 GB की रैम मेमोरी, मतलब मेमोरी रैम सपोर्ट कर सकता है ये। और ये है DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम सपोर्ट करता है ये प्रोसेसर। नेक्स्ट बात कर लेते हैं जो हम यूज़ करने वाले हैं, वो है हमारा मदरबोर्ड। और मदरबोर्ड यूज़ करने वाले हैं हम Asus Prime H610M, जो कि मदरबोर्ड है। ये बेसिक एंट्री लेवल का मदरबोर्ड है, इसलिए हमारा बजट कम है, तो हम इस मदरबोर्ड का रख रहे हैं। अभी इस मदरबोर्ड का प्राइस है वो चल रहा है 7,500 रुपये के करीब हिसाब से चल रहा है। अमेजोन पे कुछ अलग होगा। तो ये मदरबोर्ड जो है वो, इसमें 2 रैम स्लॉट मिल जाते हैं, M2 का 2 का भी स्लॉट मिल जाता है, और HDMI है, और बाकी सब जो हमारे नीड जितने भी है वो सारे पोर्ट्स मिल जाते हैं इसमें। ये मदरबोर्ड है वो 12th जनरेशन के लिए कैपेबल है। तो आप कोई भी 12th जनरेशन प्रोसेसर ले सकते हो, i3 या i5, तो ये आसानी से चल जाएगा। इस मदरबोर्ड में जो रैम सपोर्ट है वो 3200 मेगाहर्ट्ज़ की रैम सपोर्ट करती है। तो आपको अच्छा है, जाके आप जितनी भी आगा ज़्यादा मेगाहर्ट्ज़ वाली रैम लेते हो उतनी प्रोसेसर आपको अच्छा मिल जाता है। तो उस हिसाब से ये मदरबोर्ड अच्छा है। और इसमें DDR4 रैम सपोर्ट करती है इस मदरबोर्ड में, तो वो भी एक एडवांटेज है। नेक्स्ट कंपोनेंट की बात कर लेते हैं, जो कि हम रैम हम यूज़ करने वाले हैं एडाटा की तरफ से आने वाली एडाटा XPG गेमिंग जो रैम है वो यूज़ करने वाला है। 8 GB की रैम है, वो 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाली है। इसके प्राइस करीब है 2900 रुपये के करीब मिल रहे हैं हमें। तो ये 2900 से है, ये 8 GB वाली रैम यूज़ कर रहे हैं। तो ये रैम अच्छी है क्योंकि ये थोड़े कम प्राइस में भी मिल रही है हमें, तो हमने ये चूज़ की है। आप चाहे तो अदर कोई भी ले सकते हो रैम, तो हमारे लिए ये बजट में थी, तो हमने ये रैम यूज़ की है अभी। नेक्स्ट हम बात करने वाले इस पीसी बिल्ड में हम SSD यूज़ कर रहे हैं, हार्ड डिस्क नहीं यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि हमारा जो पीसी है उसे वीडियो एडिटिंग या गेमिंग के लिए स्पीड चाहिए, तो उसके लिए बूटअप स्पीड भी अच्छी खासी मिल जाएगी SSD से। हार्ड डिस्क से 10 टाइम फास्टर होती है। तो SSD यूज़ कर रहे हो वो भी है एडाटा की तरफ से आने वाली ही यूज़ कर रहे हो। SSD 240 GB वाली है, और हमें यह मिल रही है, हमें 2400 के करीब मिल रही है। तो हमने इस पर ये SSD यूज़ की है 240 GB की। आप चाहे तो एक एक्सटर्नल हार्ड डिस्क भी लगा सकते हो, जिसमें आप गेम या वीडियो एडिटिंग जैसे काम कर रहे हो तो वो आप स्टोर करके रख सकते हो। तो उससे क्या, आपको जो प्रोग्राम है मेन, जो फोटो का वीडियो का, वो सब SSD में स्टोर रखे
और बाकी जो वीडियो आप एडिट करना चाहते हैं ये गेम, वो एक अलग से हार्ड डिस्क रखे उसमें भी आप स्टोर करके रखें तो उसे भी चला सकते हो। तो ये 2400 रुपये के करीब हमें मिल रही है, कम प्राइस में मिल रही है, तो इसलिए मैंने ये चूज़ किया। बाकी कोर्सियर है और बहुत सारी अलग ब्रांड की आती है, तो वो भी आप ले सकते हो। नेक्स्ट जो है हम यूज़ कर रहे हैं वो है ग्राफिक कार्ड, इस पीसी बिल्ड का, और हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है 1050 Ti, जो कि हमारा बजट है, इसलिए आप जा सकते हो 1650 के लिए भी, जो कि ये हमें शायद 4 या 5 हज़ार महंगा मिलता है, तो उसके हिसाब से भी आप जा सकते हो। वो करीब 20-22 हज़ार के करीब मिल रहा है। हमने इसलिए इस पीसी बिल्ड में कम बजट के हिसाब से हमने ये चूज़ किया था। ये है 4 GB का है, DDR5 वाला है और डुअल फ्रेम वाला है, और ये है Inno3D की तरफ से आने वाला है। ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है, इसकी कीमत है 17,800 रुपये के करीब हमें ये मिल रहा है। तो हमने ये यूज़ किया है। बाकी आप 1650 सुपर भी ले सकते हो, वो करीब 20 या 22 हज़ार में आपको मिल जाता है, तो 2-4 हज़ार एक्स्ट्रा खरीद के आप वो भी ले सकते हो, वो भी 4 GB का ही आपको मिलेगा। वो DDR6 लेना है तो हमने ये यूज़ किया है पीसी बिल्ड के लिए। इसमें आपको लगभग 1080 लेवल में 60+ FPS इसमें मिल जाएंगे, तो ईजी है आपको। आप इतना बजट कम बजट में है तो आप ये ग्राफिक कार्ड भी ले सकते हो। नेक्स्ट है हम यूज़ करने वाले हैं वो है पावर सप्लाई, और हम यूज़ करने वाले हैं एनटेक की तरफ से आने वाली पावर सप्लाई VS450L, क्योंकि ये हमें मिल रही है 1650 रुपये में। आप चाहे तो कोई अदर ब्रांड की भी ले सकते हैं, 550 वोल्ट की भी, जो हमारी नीड है उस हिसाब से ये फुलफिल कर देती है, तो हमने ये यूज़ किया है इस पीसी बिल्ड के लिए। और नेक्स्ट हम यूज़ करने वाले हैं जो कि है कैबिनेट, वो भी एंड स्पोर्ट्स की तरफ से आने वाला है आइस 120 HG मिड टावर गेमिंग। ये हमारे हिसाब से बहुत अच्छा था, हमारे बजट के हिसाब से। ये करीब हमें 2500 या 2600 रुपये के करीब मिल जाता है। आप चाहे तो थोड़ा अच्छा RGB वाला लुक वाला भी ले सकते हो, तो उसे थोड़ा अच्छा 2500 या 3000 में कोई भी RGB वाला आपको अच्छा मिल जाएगा कैबिनेट, तो आप ले सकते हो। क्योंकि आप थोड़ा बजट एक्स्ट्रा बढ़ाओगे 500 या 1000 रुपये, तो वही और भी अच्छा कैबिनेट मिल जाएगा। ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, ताकि आगे आने वाली मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अभी 1-2 और पीसी बिल्ड हुए हैं जो आएंगे इस वीडियो पे, वो AMD के ऊपर बनाने वाला हूँ, तो उसकी भी नोटिफिकेशन मिलती रहे, इसलिए आप सब्सक्राइब कर लेना। और कुछ भी पूछना हो तो कमेंट भी कर देना।